गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। सो ग्वालियर में मेरा मन नहीं लग रहा था, इसलिए मैं आ गई हूँ यहाँ जंगल के बीच में, और वो रहा मेरा रूम। अच्छा ठीक है, अब देखते हैं कौन गेस करता है कि मैं कहाँ पर आई हूँ। ओ पार्ले जी, पार्ले जी, मुझे लगता है देश के सारे बिस्किट एक तरफ और पार्ले जी।